तो हेलो गाइस, अगर आपके पास भी है टी वी एस स्पोर्ट तो आप इसको कुछ ज़्यादा ही लाउडली बना सकते हो। आपके सिलेंसर में एक छोटा सा छेद करके ये आपका एग्जॉस्ट का खर्चा बचा सकता है। तो एक बार मैं आपको इसकी साउंड सुना देता हूँ। तो देखा गाइस आप लोगों ने, कुछ ऐसा लाउड करता है ये।